नमस्कार दोस्तों, भाई ये देखो पीछे खड़ा है PP43i डिजी ट्रैक, जो कि भाई अब डीलरशिप से भी आप ले सकते हो। पहले क्या था, ये ट्रैक्टर भाई ऑनलाइन मिला करता, लेकिन अब किसानों की सुन ली भाई कंपनियों ने, और भाई इनकी डीलरशिप पे भी अवेलेबल करवा दिया ये, क्योंकि भाई पावर ट्रैक की डीलरशिप से ही आप इस ट्रैक्टर को खरीद सकते हो भाई। तो ये किसानों के लिए एक अच्छी बात होगी भाई। और बाकी भाई इसका फुल रिव्यू अगर आप देखना चाहते हो तो हमारे YouTube चैनल और Facebook पेज पे इसका फुल रिव्यू भी आने वाला भाई। वीडियो शूट हो चुकी है इसकी, तो मैं डाल दूंगा भाई। धन्यवाद।